कुछ छूट रहा था जैसे ही मैंने अपने पुराने खाली घर की बत्ती जलाई सहसा ही इस एहसास ने मुझे घेर लिया घर खाली करते हुए तो ऐसा ना लगा था यह सोचते हुए मैंने अपने कमरे की बैलकेनी की और रुख किया सुबे के सूरज की वे स्वन्नेम खिरने जोब मेरी प्यारी सहेलिया थी मुझे देख मुस्कराने लगी और आँ आँ मेरी कले लगने लगी मेरी आखें भी कुछ चलक सी गई यह खिरकी से चंती सुबह की किरने कितना लुभाती है मुझे तब ही मेरी नजर सूरज पर पड़ी प्रतीत होता है कुछ नाराज है लुका चुपी सी खेल रहे हैं हम दोनों बच्पन के साथ ही हैं पर मुझे लगता है इस दफ़ा इश्क परवान चड़ा है सुबह चाई की चुस्की के साथ इनका चहरा अब इतनी आसानी सेना देखेगा वो घर से निकल कर सीड़ियां उतर कर अपनी बिल्डिंग के पीछे वाली बिल्डिंग को पार कर ठीक साड़े छे बज़े वहां खड़ा होना पड़ेगा यह सूच मैंने रुआंसा सा चहरा बनाया शिकायत की थोड़े से इधर नहीं उख सकते थे तो मुस्कुराने लगे अरे मिलने का मज़ा तो अब भी आएगा ना कुछ मेहनत करोगी तुम और मैं जो वहां की बड़ी बड़ी खिड़कियों से पूरे दिन किरने विखीरूंगा उसका क्या और सुबह दस बजे जब तुम नाश्ता बनाओगी तब चांकूंगा ना मैं तुमारी रसोई में थोड़ा हलवा मुझे भी देना शाम को आऊंगा ना चाय की चुस्की के साथ तुमारा साथ देने सुबह तो तुम कभी-कभी सपनों की दुनिया में गुम रहती हो शाम को तो साथ निभाओगी हजार बाते होंगी पर हाँ सुबह मुझे देखकर तुमारे चहरे पे जो मुसकान आती है उसे जरूर मिस करूंगा मैं भी तो आना जरूर कुछ तयार होकर अपने वॉकिंग शूस बहन कर इंतिसार रहेगा तुमारा साड़े छे बज़े बस उनकी इन्ही कुछ मीठी बातों के साथ घर पे ताला लगाते हुए मैंनी नई मुलाकातों के सपने देखने शुरू किये और अपनी नई दुनिया में कदम रखा